साथ आपको यूट्यूब चैनल में, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को करिए सब्सक्राइब और वीडियो कर दीजिए लाइक। आज की वीडियो में आप लोग को बताऊंगा दोस्तों कि अगर आपको अपने जो आपका व्हाट्सअप को होता है दोस्तों नोटिफिकेशन, अगर आपको अपने व्हाट्सअप की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको शो नहीं हो पा रही है तो आप उसको दोस्तों कैसे इजीली फिक्स कर सकते हैं। सबसे पहला स्टेप है आपको चले जाना है अपनी सेटिंग्स के ऑप्शन पे। फिर आपको यहाँ चले जाना है दोस्तों साउंड ऑप्शन पे। साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे जाने के बाद आपको दोस्तों यहाँ 3-4 ये ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म। इन तीनों में से अगर आपको दोस्तों यहाँ देख सकते हैं कि अगर आपको दोस्तों यहाँ कोई एक नोटिफिकेशन आपको दोस्तों ऑफ हो रखी होगी तो उसको आप सिंपली दोस्तों यहाँ ऑन कर लीजिए, उसको आप फुल कर लीजिए। क्योंकि कई बार दोस्तों आपकी नोटिफिकेशन तो आ रही होती है लेकिन दोस्तों उसकी जो साउंड की वॉल्यूम होती है दोस्तों वो लो होती है। ये चेक करने के बाद आपको चले जाना है सीधा अपने व्हाट्सएप के ऑप्शन पे। व्हाट्सएप के ऐप पे आने के बाद 3 डॉट्स के ऊपर क्लिक कर दीजिए टॉप राइट कॉर्नर में और यहाँ से चले जाएं आप सेटिंग के ऑप्शन पे। इस इंटरफेस के ऊपर आने के बाद आपको चले जाना है नोटिफिकेशन के ऑप्शन पे। अब आपको दोस्तों यहाँ से सिंपली अपनी जो नोटिफिकेशन है दोस्तों आपको उसको दोस्तों यहाँ आप देख लीजिएगा आपकी नोटिफिकेशन का जो ऑप्शन है वो दोस्तों अनेबल है कि नहीं है। दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ सब कुछ अनेबल है और दोस्तों यहाँ से आप नोटिफिकेशन की साउंड भी चेंज कर सकते हैं। और आप दोस्तों यहाँ से देख लीजिएगा कि आपके यहाँ रिएक्शन नोटिफिकेशन का ऑप्शन ऑन है कि नहीं है। और दोस्तों ये सारे जो ऑप्शन आपके ऑन नहीं चाहिए दोस्तों ऑन। अब दोस्तों आप यहाँ सिंपली बैक आ जाएं और अब आपको दोस्तों यहाँ चले जाना है सीधा बैक और फिर आपको दोस्तों चले जाना है दोबारा से सेटिंग के ऑप्शन पे। अब दोस्तों आपको यहाँ सर्च बार पे चले जाना है ऐप्स पे। आपको चले जाना है दोस्तों यहाँ ऐप मैनेजमेंट के ऑप्शन पे। यहाँ से आपको दोस्तों सिंपली चले जाना अपने व्हाट्सएप के ऊपर। यहाँ मैं चला जाऊँगा अपने व्हाट्सएप पे और यहाँ दोस्तों आप एक बारी क्लियर कैसे करके देख लीजिए और आप दोस्तों सीधा चले जाएं दोबारा से परमिशन के ऑप्शन पे। और दोस्तों यहाँ आप देख लीजिए आपने कोई ना कोई परमिशन अगर आपने यहाँ दोस्तों नॉट अलाउड कर रखी होगी तो आप उसको सिंपली अलाउड कर दीजिए। यहाँ दोस्तों आपकी जो परमिशन है माइक्रोफोन और दोस्तों यहाँ फ़ोन की और दोस्तों लोकेशन, फिल एंड मीडिया और दोस्तों कॉन्टैक्ट्स, कैमरा, ये सारी की सारी जो आपकी दोस्तों अलाउड होनी चाहिए। और दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं एसएमएस और ये नॉट अलाउड है तो आप इसको भी अलाउ कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। और उसके बाद दोस्तों आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो इजीली सॉल्व हो जाएगी इससे। और अगर आपको मेरी ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो दोस्तों वीडियो कर दीजिए लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।